क्रिस गाना सुनेगा? अरे डॉक्टर साहब सुना दे। दिल ना लिया तेरे दिल ना लिया करे पहले हमार भाई परेशान का दवाई सुई करा के बाद दिल ना लिया बाद में करा डॉक्टर साहब। हमार नाम लाला डॉक्टर का हम जानते तार लाला है चाहे पाला हो जाना मतलब के पहले दवाइयां करा। ए अम्मा अम्मा रे क्या भैया? अरे बोलो तू अजीत भैया का चल दिन लाला की दवाइया लाया उस दिन ऐसे मुजफ्फर के तक आध किलो मुर्गा उर्गा ले बहुत जोर खांसी आवत बा। हमार भैया तना परेशान है कहानी कहाँ पेंटर बहिरिया गया है इना की ले जाई देखा दवाई ले आई। अच्छा रुका भैया हम देखी वका पहले हेरी कहाँ बा। मंकू आपको ढिलो पावता हो ये भैया आपको पाया लावा दे हाथ हम तो हमरे देखिए चुकुर चुकुर करके सिर्फ हेर खाता बस। हे भैया पेंटर का अम्मा? अरे हमार भैया जल्दी चलावा भैया बहुत परेशान है ले जाते दिखा देते आ। हे मंकू छोड़ जाए दिखाई आई वो भैया हमारा छोटका भैया परेशान बा अब आवत है जा बैठा जा हरी बैठा नीचे बैठा हम आवत है भैया वो मा हथवा ना ढील पराबर आदि बैठा हम आवत है। अरे हमारे भैया के तनी तबीयत खराब बा पेंटर का बलाए ना वही तक दिखाए ना परे पता ना कहाँ रह गई। हमारा बच्चा एकदम खांसत देखा था हाँ एकदम मुंह कैसे हई जाता बा पता ना जहाँ चला जाते तो का भाई अम्मा देखा था हाँ भैया तोहरे भैया का तनी तबीयत खराब बा खांसत। अरे बुखार तो बा लइके जा भैया का भैया? अरे भैया बहुत जोर तबीयत खराब बा। कब से भैया भाई के ले चला भैया दवाई ववाई ले वाला रखिया और मुजफ्फर के 1 किलो मुर्गा लाई दिया। जो मुर्गा मछली हमेशा खात रहा था कौनो दिन बचाना ना जो दिन मुर्गा मछली ना खात रहा था पहले ठिका जाता है बाद मुर्गा मछली खाया। भैया ऐसा ना बोला भैया परेशान है खाइन पिए मन का तबा जा कैसे दवाई ले दिहल। अरे बुखारवा पहले आराम हो गया देखत हम दहिया टूट जाता भैया जल्दी लेके जान है ना दिन का और तबीयत खराब हो जाए दहिया भैया टूटत बे का भैया? हां भैया कहां ले चले हैदर कर ले चले केरब दिखाई ए भैया केरब दिखाया था भैया मार भैया लाला खिया दिखा लाला खिया तोर दवाइयो आराम करत है भैया लाला खिया दिखा का करे लेके जाई? हां तुरंत लेके जा भैया पैसा धरे कुछ की ना पैसा ऐसा ले आओ पैसा ले आओ लेके जाई भैया रुका भैया पैसा लावे दे लेके बाद लेके चलते का जनी कहां हमें दिखा ना पर पैसा लेके अरे भैया कहां चला गया भैया कहेंगे ला भाई पैसा भैया कहानी कहां चला गए भैया ला बहाई दे उठाओ जल्दी कहूं कहानी छोटा। अरे भैया कहां चला गए भाई? देखा ये ना देखा कौनी मरिया देखा मोरी भैया रे भैया यहाँ पर बाट उठ भैया ले चले दिखाई लाला खिया बहुत जल्दी लेके जा। अरे मोरी माई इतना परेशान मैं एकदम पूरे जीव के लाग में करे खोखी देखते खोखिया तो उड़ी परत बाऊ कहाँ चला बोलता हो ना है बा वहाँ पर आया है मजा आई के हमार भैया हो ये हमार भैया हो ला माई पकड़ू उठाओ बूढ़ है कि तू उठा ही ना पाओ कब से परा बात जाओ का भेजो का जाओ भगा भैया हम का करे पुरानिया मने तक मारा का जा मैं भेजो का जब भेजो का चिल्लाई लागत बोलाई लागत तू का ना जान पर पुरानिया महतारी हमार काव करे। हां तो कहीं मारा का जाओ का भेजा एक कहां गए रे हिया आओ जा हटा हम जाती मेरा बेटा कुछ हुआ नहीं चाहिए परेशान रहा पूरी जिंदगी बीत गई लेकिन कोरोना देख रहा लेकिन खोखी ना देखे रहा देख दिए तेरा खोखी खांसी आवत बा मुंह उठान वैसे आखियां गिरा बाटे ये उठाई ना पावत क्या उठावे का पकड़ा हमारे हाथ कहीं दे के जा थई घर देखे वाला लेके जा जल्दी दवाई करा के लेके आ मेरे बेटा कुछ होए नहीं चाहिए। हां जा हटा भागा हम जा उठा पाओ कुछ न कुछ पीछे सिर्फ लाग गया बस ठंगनी लेके उठावा। अरे मोरी माई कहाँ चला गए? तोहरे जाती ना रख बाबा और कुछ ना हमारी जाति का ना रख तो ना उठा पावत क्या मत कम से कम उठावत रही तो ऐसे ना उठा अपने माइन को बुला ले हमको का कर बुलाया तू का कर बोला कारी का फिर चला गए जा तार भैया तू पीछे पीछे लाग रहा वहां पर आबा देख क्या हुआ हमारी माई मारे एकदम हाथ कह दे पकड़ा उतरा माई
अरे मरी माई रे, कहाँ चला गया? कहाँ चला गए? तू उधर पकड़ पावत क्या? कहाँ चला गए? नौटंकी मचाए यहाँ। एकदम जीव भी आए दे एकदम। हम जो भी आए दे सबरे परेशान न को पूछू। वाह पर भगवती का भगवान हो। अरे मोरे भैया, ये राजकुमार उठा भैया, यहाँ कहाँ? अरे अब कहाँ चला गए? उनकी खोगी तो मैं एकदम भी आए गए। हम नहीं चल जा रहा ना। नहीं हेरे ना कहू, अब दुआरे चले जाब तो ऐसे तैसे ये सब बीमारी हो तुम नहीं जाग चाहिए। चला हेरी कहाँ गए? इकावा एकदम जीरन तक दे कहाँ कहाँ यहाँ पर आ बाटे अरे भगवान। अरे मोरे भैया रे भैया, ये का होई जात पर भैया राजकुमार उठा भैया, लइचरी नाला खेत खाए लाई भैया। अब कहाँ चला गए? अरे पेंटर बहुत बीमारी हम देखें कोरोना देखें बहुत देखें, लेकिन ये बीमारी ना आ देती थी भगौड़ी बीमारी है। अरे है तो चाहे यहाँ पर आ भाई भगवान, ये हमार भैया राजकुमार। अरे भैया अब कहाँ गए? एकदम लड़क बचा तू पकड़ना तू, ये तो ढील पकड़ चाहिए। पकड़ तो वही देवर भगवान के होग नदिया चाहिए। देवर भगवान के होग नती है, पकड़ना पाओ क्या सोचे? या करा। अरे ये भैया उठ भैया, चालू अब की कस के पकड़ के लेके अब चले। पकड़ ले आई तो अब की छोड़ू ना, कस के पकड़े रहू, जाए न पावे, ले चला इनका। अरे माई एकदम नरक कई दे बा। ये भगवान हो, चला पकड़े रहू कस के। अब इनका ले चल बांध दिए बा। हाँ सही कहा के फिर बांध दे खटीवा में भैया मनाई है। ये भैया राजकुमार भले आ भैया, ले या ये पकड़ दिया तो फिर गए भाई, कहे सोचे पकड़े रहा। एकदम हमार तो जीव भी आ गए एकदम मैं से। अब हमरा अब नाम सीधे नहीं करे जा बस। नहीं हेरे जाब कटबो कर तू का। चलो पहले हेरी कहाँ गए? ये सारे घरे यहाँ तसे मारे एकदम जिंदगी बर्बाद कर दिया तोरे से। अरे भगवान, ये भाई का एकदम जीव को नरक कर दे। हाँ तोहरा हमेशा आखिर करकता ही रहा। भाई हमार कहानी कहाँ चला गए? यहाँ पर आबा रसरीला पानी का बाहर, रसरीला रसरीला भैया हो राजकुमार भैया, ठीक है कि नहीं? अब की जाए न पाई है ये भैया राजकुमार। भैया कवन बीमारी है भैया तोहरे? खोखिया और भैया तो उड़ पड़ता है भैया। भैया हमका का पता? अरे भैया कहू तो कहे तू का हेर हेर लेके आवत है, पेड़ों में चढ़ गया भैया हो तू। अरे मोरी माई रे, हमका का पता भैया? अरे भैया तीन चार से कहीं तू का हेरे पाए है भैया, अब तो इसे बांध दे भैया। अब जाते कहूँ ना बहाने है भैया, कुछ ना करे, हम जाते अब डॉक्टर लेके आओ, लाला डॉक्टर खुदे बुला लेके आओ। काहे बाने बहाने नहीं भैया, तार ऐसे बीमारी है ना भैया, खोखा था तूड़ हवा हरी हरी पड़ता है भैया, आंगिरा भैया ना रसलिया टूट जाए भैया, बांध पाऊ ऐसे तो देखे ना, हम जाते डॉक्टर बुला के लेके आओ। ऐसे रहा भैया, ज्यादा तेज तेज सांस न लिए भैया ना, फिर खोखी आ जाए, फिर रसलिया से टूट जाए। अच्छा करा हाँ भैया, हम जाते बुलावे तो इनका संभारू। नहीं तू इनका समारा हम जाते बुलावे। अरे संभारे ना पाऊ, अब संभार पाऊ तो जा बुला के लेके आवा, एकदम अजीरन ना करा। तू तो मारे यहाँ ना रख दे यहाँ, तू इन लाइन का समाचार हम जाते हैं। हाँ जा बुला के लेके आवा, हम तब तक पकड़े ये पर सवात न पाऊ, पता लगा फिर उड़ पुड़ के कहूँ पेड़े चढ़े चढ़ के पड़ा रहा है, तब क्या कर? ठीक हम जाते हैं। जा ले आके लेके आवा। ये भैया हम यही बाटी भैया जाता है। सड़की ओ सड़सी ओ धीरे धीरे सही करे मिल गया जो। हे भैया चल हमारे देवरा तबियत बहुत ज्यादा खराब है, चलते दवाई करवाए लाई डॉक्टर। नहीं हमारे मकान खाद लागा हम जाते खाद लान चल ना पाओ भौजी, सही बतावत है। अरे मोर भैया बहुत और उपकार होता अगर चलते है तो जानते हैं सब के बदली हम 200 तू का दे दे भैया। अच्छा ठीक बा, बैठा फिर चलते है। हाँ मोर भैया चलो बैठा। हे भौजी हम चला बोला ना पाई ठेलो ले तू तुहिन चलो तू तोरे पैसा के मारा कहन है। अरे लो भैया हम चलावत हैं, एक तो इमरजेंसी में बाटे उतरा। अच्छा ठीक बा, रुका पकड़े रहो, हम गिरे ना पाई। अरे भौजी हम तो उतरू ना पावत है, उतो तू पैसा के नावा लियो, हम कहन चला। कहाँ गया? अरे उते का ठेला हरिया करते हैं, हम कहीं ना पावत ही। अच्छा लाई को ठेलवा, हाँ लेकर ठेला आई बा, परेशान ना हो, पहले जल्दी डॉक्टर को लगे।
इमरजेंसी में चला के लेके आवत है कोनो जगह। अरे भैया ये कैसे बीमारी है कूद कूद हर हर हुआ था है। फिर का आदमी कहाँ चलक बान हो देखा उनका हुआ कैसे चला गए। फिर रुका पहले अरे बे, पकड़ रहे हाँ चल बा हरी करा तो फिर जल्दी अरे भैया हमें देर होत बे खाद लावे जाए कर रहा। पिछला कर पू जल्दी पकड़ रहो तू ले चल ला ओट लगाओ ओट लाग भैया लाग पकड़ भैया पकड़ा अरे मोरी माई अब कहाँ चला गए अरे ई भाई यहाँ पर अब खटीवा तू बराबरी बा अपना नीचेवा बा अरे मोरी माई यार उठावा लाए बेचारू दबा ना भई है। ससुरी अरे भगवान अरे हमार भैया राजकुमार ए भैया खटिया पकड़ को हरी ले चलो हरी चलो। अरे हमार भैया राजकुमार अरे भैया अब कहाँ गया खेलवा ए पकड़ रे पकड़ चलो पाए चल अब छोड़े दे अब की लाई चलो रे अब की लाई चले अब की छोड़े ना पकड़े खोखर में पकड़े रहू पकड़े ये उल्टा पलटा दे आज नहीं कौन बीमारी है। ऐसा बीमारी हम कब नहीं देखे। हे भगवान वाले जल्दी लेके अरे आएगी आवे वाली लाओ आई के अरे भैया लाओ रसरिया ला बाहर निकाल जल्दी सबके बस का ना है ना भैया। पकड़ तू हे भगवान हो की हे भगवान अरे मोरी भैया अरे भैया छटपटा जा भैया अली पकड़ ए भैया राजकुमार भैया ऐसे पड़ा रहा भैया अरे भैया परेशान ना हो भैया तोहरे कुल देते हैं भैया। मुर्गा खाबा रुक जा भैया पहले डॉक्टर को लेके मुर्गा तो और कोरोना बीमारी फैली बा वह मुर्गा खावत है इसे बहुत नुकसान करत है। इसलिए मंगा दे भैया। मंगवा दे भैया लेकिन बस नहीं चला ले चला ठेला जल्दी ठेला सरसी अरे तुझे काना परी बटन ले आओ सोटे पकड़ के ए भैया है अपने भैया के सेवा सही कर देखा कुछ दिखात तो नहीं ना। अरे हमारे भैया के सेवा खुल के का हे भगवान हो कुछ सामान भगवान को कुल दिखात बा ए भैया कोड़वा बटोरे लो भैया कुल दिखात बटोर चड्डिया ना पहिरे है तो ऐसे रहो हां बस रुक ओढ़ाई दी तो का हे भगवान इज्जत सम्मान सब बेकार भई जात बा अरे वाली को किया रहा है हे भैया राजकुमार हाँ ऐसे रहा भैया शांत मारे रहा भैया ए भैया पकड़ ना पाऊ ना वाली खोखिया में उड़ जाओ उड़े न जाबू पहले पकड़ा ठेला कानी कहाँ जाए बाज गए हमार माई आज हमका बोलबो करे खड़े रहू अरे हमार भैया राजकुमार हे भगवान हो कमन बीमारी आता ही हे मोरी मैया रे अरे भैया हमार राजकुमार हे भैया खोखन भैया अरे भैया खोखन भैया खोखन भैया ए भैया खोखन ना फिर उड़ जावे भैया हे पकड़े रहू लाई चल अरे ले पकड़े रहू पकड़े हे भगवान हो अरे मोरे मैया रे अरे डॉक्टर साहब बैठा है आज सारी संजो के मिल गया है लेवा हे डॉक्टर साहब अरे डॉक्टर साहब देख ले भैया अरे डॉक्टर साहब देखा हमार भैया बहुत परेशान है भैया साहब ढाके रो भैया इनके आवाज ना उड़ जाते। क्रिस गाना सुनेगा? अरे डॉक्टर साहब सुनाई देते हैं। दिल ना लिया अरे हमार ये भाई परेशान भैया क्रिस गाना दिल ना लिया करता है एक दवाई सुई करे डॉक्टर साहब बहुत परेशान भैया साहब बटोर ना दिखाए पर का भाव है का बहुत तेज बीमारी चली बे डॉक्टर साहब खोखी वाली ना हमार भैया कलिया जतना खोकत बा खन छतप पर दबा खंजा खरैयम घुस जात बा खंज खटीवा लेके उड़ जात बा हमारा इनका बाने ही डॉक्टर फिर कहता अरे खोखी आ गया हमार नाम लाला और लाला डॉक्टर पूरे जिले में बखाना है। हम अब्बे का खाली सही देखब खोखी खुर्रा माने कुछ ना। क्रिस गाना सुनेगा? अरे डॉक्टर साहब सुना दिल ना लिया अरे दिल ना लिया करे पहले हमार भाई परेशान बा का दवाई सुई करा के बाद दिल ना दिया बाद में करा डॉक्टर साहब हमार नाम लाला डॉक्टर कहा हम जानते चाहे लाला हो चाहे पाला हो जना मतलब पहले दवाइया करा हमार भाई परेशान बा बहुत लेके ठेला सही तो देखा फिर आवाज उससे ज्यादा परेशान तू दिखाता लालक लगे लाया हा। अब तू धीरज धरा ई बताओ हमका बांधे काहे का बाने हमारा ही डॉक्टर ना डॉक्टर साहब। वो पूछा ठेला वाले से खोखिया आवत उड़ जाते अरे डॉक्टर साहब हमारा लखत हमारा अपन जाए खोखिया आवत बिया। क्रिस गाना सुनेगा? हाँ दिल ना लिया डॉक्टर दिल ना लिया लगाया पहले दवाइया करो दिल ना दिया बाद में करो डॉक्टर साहब ना हम लेके चला तो दूसरे के लगे देखा था अच्छा एक काम कर एक खोला पहले
डॉक्टर साहब खोलावा ना ना तब सामान न पावे डॉक्टर साहब। फूलिया खोखत खोखत हमार नाम लाला डॉक्टर हाँ अब खोल दे हम अकेले संभारा इनका सब छोड़ दे इनका एकदम। अरे डॉक्टर साहब संभार ना पाओ सामान अरे हमार लाला बतावत है सही बतावत है हमार नाम लाला जना ना संभार पाए डॉक्टर साहब। विश्वास बा हमरे ऊपर। हाँ अरे डॉक्टर विश्वास साहब ठीक से देखे ना दुल्हन पता लगा। दुल्हन कहियो तुम्हें कोनो दवाई दिहन खराब दिहन अरे नहीं डॉक्टर साहब खराब तो तो ना खोला का पहले हम ही तो भाग नहीं पाए। ठीक बा हम अब एक सुई लगाऊ हम तू खोला बताई खोला का आवे वाली बाबा फिर वाला गाना सुनेगा हाँ डॉक्टर साहब दिल ना लिया दिल लिया लगाया पहले दवाइया कहीं ना आखिरी बात चाहिए जब यहीं बैठ के गावा बजावा करो। अच्छा रुक जा हमें का देख लेती अच्छे से बोले ना क्यों। हाँ हाँ अब आराम से एक खोल दे एक सेकंड खोल दे। अब थोड़ा सा हे भगवान अरे मोर मैया रे और जोर से सांस ले भैया। अरे डॉक्टर क्या आई गया अरे ये डॉक्टर साहब जो उड़ा साहब को किया है डॉक्टर साहब सामान न पौब्या और- चलवा सही टूट जाई है का ध्यान दैला और क्यों बुलाया है ना ही क्यों तो करा ये कहा था आएगा क्या आएगा अरे को किया डॉक्टर वाह राजू लाला डॉक्टर ये बताओ अब बोले ना भैया कलेस को कलेस देखो क्रिस गाना सुनेगा हाँ डॉक्टर साहब दिल ना लिया तेरे के दिल न लिया जवान बीमारी तोरे डॉक्टर साहब वही बात की गाना सुनेगा दिल न लिया सुन। हमारे भाई जवान परेशानी तोरे अलग परेशानी दिल न लिया किस का गाना सुनेगा दिमाग ने अब एक रस्सी खोला पहले रस्सी खोल दे ही खोल दे हाँ, अब सब खोल छोड़ दे। दे अब सब छोड़ दे अब हम एक अब देखा एक गोली खवाओ आराम हो जाए तुरंत। ठीक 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 जड़ी बूटी आयुर्वेदिक सब हमारे पास व्यवस्था ठीक है बा। डॉक्टर साहब खाओ सब एक गोली खवाएं ठीक ठीक हाँ हट जा किनारे हो तो सब तो दूर है तो दूर है सुइया लगा दे डॉक्टर साहब सुई लगा दे सुई लगा दे सुई लगा जल्दी दी? सुई लगा दे जल्दी आराम हो जाए देखा ना खोखी फिर आई जाए डॉक्टर साहब हटा तो सब छोड़ो खोखी ना- दवाई 20 घंटा में आराम कुछ करे, ना सुई होई एक दाई में कुछ आराम ना कर होई जाए, सुई लगा सुई दे, लाई गया पर्ची में इंजेक्शन हो जो लगा डॉक्टर साहब सुई लाई लगा गया दे। सुई लाई गया सुई लाई गया है ये गोड़ा घुमा गोड़ा घुमा गोड़ा घुमा गोड़ा घुमा गोड़ा घुमा कहाँ गया देखा डॉक्टर साहब कहे रहे रस्सी ने खोलवावा देखा हमार भाई हेरा गई देख ना ना पन्नी के नीचे भाई पानी के नीचे कहाँ रहे पन्नी के नीचे बा आपका जितिया नहीं डॉक्टर साहब हम खोलक ना रहने के मारा यही तुम्हारा कहन डॉक्टर साहब आएगी तू कहा नहीं अब कहा था क्या भाई फिर जाई हेरी चारी ओर कुछ ना डराना हम ही लाला हमारा नाम लाला क्रिस गाना सुनेगा डॉक्टर के घर ही हमारा रहे हम कहा था डॉक्टर साहब हमारा हाथ उठ जाए तोरे ऊपर का ध्यान देला हमार भाई काली का फिर हराई के वाह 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 तुम्हारा भाई वाह वाह हे भगवान देखे डॉक्टर साहब ये बराबर उठावा देखे डॉक्टर साहब देख लिया अब तू जाए हेरा तोहरे करनिया कहा खोल दे फिर चालू हेरा पाते चालू एक बार पान के लेके आ रहे हैं क्रिस गाना सुनेगा हाँ डॉक्टर साहब डॉक्टर ऐसी क्रिस करना हमार कसम भगवान कहते जूता निकल जाए डॉक्टर साहब जूता निकल जाए तोहरे ऊपर का ध्यान नहीं लिया हमारे हरी भाई रह गया क्रिस का गाना सुनेगा दिल न लिया हमारा नाम लाला डॉक्टर तुम्हारा भाई लाला तोरी ऐसी कैसी अब्बा तू काम चटकनी आ जा लाला पाला हो जा तू गुस्सा न लगवाया वाह तुम्हारा भाई वाह तुम्हारा भाई वाह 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 पकड़ा पकड़ चल के हे भगवान तेरी राय के डर साहब देखता कहे रहे दूसरे सरिया ने खोलवावा एकदम दिमाग खराब कर दे यार तू अब कहाँ है रही हम क्रिस गाना सुनेगा जूता दिए सही हो जाए बता दिमाग सही हो जाए गुस्सा हमारे एकदम बिल्कुल बहुत तेज लाग बना साहब का ध्यान दे लिया वाह वाह तुम्हारा भाई पकड़ अरे भैया फिर कहाँ गए भैया साहब नहीं मिला नहीं मिला तू हम ढूंढ रहे हैं कह रहे तू का खोला हुआ ना रस्सी अब कहाँ है री? पेंटर हाँ। दिल ना लिया एकदम दिमाग खराब कर दिया न मार भैया गुस्सा न लगा डॉक्टर साहब ना तो जूता निकल जाए बहु मार दे तू कहाँ है भैया दिमाग ना कर हमार भाई गाय भैया भैया हाँ। कुछ ना हो पेंटर खाली एक बात हमारे सुन ले अब बोला कहाँ हम लाला डॉक्टर वही आजा हमका ना मारा भैया ये भैया हमका ना मारा भैया अरे भगवान हमार भाई गाय एक बात खाली सुन ले बस। हाँ सुनावा
क्रिस गाना सुनेगा। अरे भैया, अरे भैया पेंटर, भैया पेंटर, अब लाला डॉक्टर हुई। भैया छोड़ दे भैया। ए भैया भैया एक दवाई है उस बार, एक दवाई, कमन दवाई, एक दवाई पेंटर है उस बार, लेकिन हमारे भाई ठिकाक चाहिए, आखिरी दवाई। हाँ हमारे भाई ठिकाक चाहिए जाओ का हेर के एक दवाई, एक दवाई और कर दो हमारे भाई ठिकाक जाए बस। भैया, एक दवाई और। हाँ बताओ भैया, लाला बताओ डॉक्टर। डॉक्टर, लाला डॉक्टर हम चाहते तो लाला डॉक्टर, लेकिन तो भैया बताओ पेंटर, एक दवाई और। हाँ बताओ। क्रिस गाना सुनेगा। तो